إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقال عز وجل في موضع آخر كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال عز وجل في موضع آخر ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وقال النبي صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما حمد و ثنا کبریائی بڑائی بزرگی تعریف و توصیف خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہان والوں کا خالق مالک پالنہار اور مدبر ہے بعدہ بے شمار درود و سلام نازل ہوں دنیا انسانیت کی سب سے عظیم ہستیوں پر جن کو پیغمبر رسول اور انبیاء کہا جاتا ہے اور انہی جماعت میں سب سے آخری کڑی اور سب سے معتبر اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کو اللہ رب العالمین نے سارے پیغمبروں کا سردار رحمت للعالمین ساقی کوثر شافی محشر بنایا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم بارک اللہم صلی علی محمد و بارک وسلم حاضرین جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مقدس سے تین جگہوں سے مختصر آیت کریمہ پڑھی گئیں اور آیت کریمہ کے بعد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی گئی یقیناً انسانی زندگی کے اندر اللہ رب العالمین نے جس طریقے سے ایک مومن انسان یا کامل مومن انسان کی پہچان کیا ہے وہ ایک ایسی صورت آپ کے سامنے پڑھے گئی جو الحمدللہ مسلمان اور مومن کے بچے بچے کو وہ صورت یاد ہے اور اس صورت کے اندر اللہ رب العالمین نے پیغام کیا دیا ہے وہ ہمیں دیکھنا ہے
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैगाम क्या दिया वो हमें देखना है। असल मोमिन की जिंदगी, उसके ईमान का जो पहचान, जो मेयार अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बताया, वो मोमिन की जिंदगी का मेयार अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि इल्लल्लज़ीना आमनू, वो लोग जिनकी जिंदगी के अंदर ईमान है और वअमिलुस्सालिहात, और अमल साले उनके अंदर पाया गया। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेयार बताया ईमान वालों की, कि उनकी जिंदगी के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये कामयाब इंसानों की पहचान बताई। और उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो तीसरा हुक्म दिया, वतवासौ बिल हक वतवासौ बिस सब्र, जब अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से उनको कुरान मजीद की, अहादीस रसूल की जब उनको वसीयत की जाती, उनको तलकीन की जाती, तो वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के उस हक बात को वो अपने आप में इकरार करते और लोगों तक पहुंचाते। वतवासौ बिल हक वतवासौ बिस सब्र, ये सबसे जो आखिरी बात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिक्र फरमाई, इसी बात के हवाले से इंशाअल्लाह आपके सामने जो मौजू रखने की इंशाअल्लाह कोशिश करूंगा कि अल्लाह ताला हमें कुरान मुकद्दस की आयत करीमा के पेश नजर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को मद्देनजर रखते हुए अपने मौजू को आपके सामने मुख्तसरन वक्त में अल्लाह रब्बुल आलमीन हाजिर करने और पेश करने के अल्लाह तौफीक अता फरमाए, और रब्बुल आलमीन हमें जो कुछ किताब व सुन्नत से हम समाअत फरमाए अल्लाह ताला कमा हक्कहु उस पर सबसे पहले कहने वाले को, और फिर उस पर तमाम सामईन व सामिआत पर अल्लाह रब्बुल आलमीन अमल पैरा होने का उनके अंदर जज्बा पैदा फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा वतवासौ बिल हक वतवासौ बिस सब्र, जब इस रास्ते के अंदर, इस दीनी मरहले में, इस दीनी मिजाज के अंदर जब अल्लाह रब्बुल आलमीन के ऊपर ईमान लाना है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रिसालत का इकरार करना है, तो इस मरहले में कहीं ना कहीं कोई दुश्वारी आएगी, कहीं ना कहीं कोई परेशानी आएगी, और इन परेशानियों में, इन तकलीफों में तुम्हें इस तरीके से सब्र करना है जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ईमान वालों के लिए अल्लाह ताला ने मेयार बताया कि इल्लल्लज़ीना आमनू, वो ईमान लाए, वो अमल सालिहात, और उस पर वो अमल सालिह करते रहे, वो तवासौ बिल हक की वो तवासौ बिस सब्र, हक के रास्ते को अपनाने के बाद जब इनको इस रास्ते में कोई मुश्किल घड़ी या कोई दुश्वारी ऐसी आई तो इन्होंने अपने आप में सब्र का मुजाहरा किया। आज अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे जो मुतालबा करता है, ये मुतालबा है कि हम नेक बन जाएं, हम नेक बन जाएं। अब यहीं पर हमारा मुतालबा रब्बुल आलमीन से मुकम्मल नहीं हो जाता, हम नेक बनने की कोशिश करते हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने फजल से, अपनी तौफीक से, अपनी से रब्बुल आलमीन हमें नेक बनाता है, लेकिन यहीं पर मामला खत्म नहीं। हम जब नेक बन जाएं तो हमारी कोशिश हो कि समाज के अंदर, सोसाइटी के अंदर, अपने घर के अंदर, इलाके के अंदर, बस्ती के अंदर, अपने महल्ले के अंदर हम देखें कि लोगों को हम नेक बनाने में कहां तक कामयाब हो रहे हैं, लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से रहनुमाई करने पर हम कहां तक कामयाब हो रहे हैं। और यही मिशन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब्बुल आलमीन ने देकर भेजा, कहा वअंदिर अशीरतका अलअक्रबीन, ऐ रब्बुल आलमीन, रब्बुल आलमीन के पैगंबर, अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया है कि आप सबसे पहले अपने घर से इसका आगाज करते हुए आप अपने घर वालों को डराइए, आप अपने घर वालों को डराइए, घर वालों को बताइए कि रब्बुल आलमीन की इबादत ही एक इबादत के लायक है, रब्बुल आलमीन के अलावा सारे माबूदाने बातिला हैं, मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत फरमाबरदारी हमारे ऊपर लाजिम कंपलसरी है। ऐसे ही जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, कि ऐ लोगों तुम्हारे लिए रहबर, तुम्हारे लिए नमूना अगर कोई है तो वो आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये वो मरहला है, ये वो मामला है जहां पर दुनिया की जिंदगी के अंदर अगर आज देखा जाए, लिल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए अगर देखा जाए, तो आज खैर उम्मत के जो सिफात हैं वो सिफात बसा औकात कहीं ना कहीं वो मफकूद होते जा रहे हैं। खैर उम्मत को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी जहान में, पूरी दुनिया में, या पूरी की पूरी उम्मतों में अल्लाह ताला ने जो सबसे बेहतरीन आइटल दिया है, सबसे बेहतरीन टाइटल देने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी सिफात को बताया है, उनकी सिफात क्या है, उनकी खूबियां क्या हैं, ये वो सिफात हैं, ये वो खूबियां हैं जो आज हमारे समाज के अंदर, हमारे माशरे के अंदर, या पूरी उम्मत के अंदर जो इज्तिमाईयत, जो इत्तेहाद पैदा होने की जरूरत है, उसमें सबसे बड़ा किरदार उन लोगों का है जिन्होंने अल्लाह रब्बुल आलमीन के बंदों को अल्लाह रब्बुल आलमीन की बंदगी की जानिब उनको उनको रुझान पे लाए हैं। और अल्लाह ताला की इबादत अल्लाह के बंदों के अंदर अगर वो गैरुल्लाह की इबादत होती है या बंदों में से बंदों की इबादत करने लगते हैं, वहां पर अल्लाह ताला के बंदों का ये मामला हो कि अल्लाह ताला के बंदे अल्लाह रब्बुल आलमीन के बंदों को अल्लाह रब्बुल आलमीन की बंदगी पर लगाएं, ये सबसे बड़ा मेयार, ये सबसे बड़ा किरदार। और अगर आज हम देखें तो आज हमारी दोस्ती, आज हमारा दोस्ताना और हमारा रवैया, हम ये समझें कि हमारी दोस्ती फला से इस बुनियाद पर है कि फला हमारे पड़ोस का रहने वाला है, आज हमारी दोस्ती हम इस बुनियाद पर रखें
रखें कि हमारा दोस्त हमारा बिजनेस पार्टनर है, हमारी दोस्ती बुनियाद पर होने लगे कि हमारा दोस्त हमारे साथ क्लास में था, हमारे साथ ये पूरे के पूरे अपने पढ़ाई के दौर में, पूरे एजुकेशन के दौर में हमारे साथ रहा, हमारी दोस्ती इसी बुनियाद पर है। लिल्लाह, अगर ये हमारी दोस्ती अगर इसी बुनियाद पर है तो हमारी दोस्ती ये दोस्ती नहीं जिसको जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, वरजुलानी तहाब्बानी फिल्लाह इस्तमा अलै व तफर्रक अलै। एक मोमिन की दोस्ती रब्बुल आलमीन के लिए होनी चाहिए। एक मोमिन का मामला, एक मोमिन से कुर्बत अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाजिल करदा शरीयत के मुताबिक होनी चाहिए। अगर हमारी दोस्ती आपसे है तो लिल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है, हमारी दोस्ती आपसे है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजा उसकी खुशनूदी के खातिर है। आपके अंदर आज समाज के अंदर बेशुमार ऐसे मौके में अगर बसा औकात कोई हमारा दोस्त है, कोई हमारा जिगरी है, कोई हमारा खास है, अगर उसकी जिंदगी के अंदर कोई गलतियां सरजद हो गई और हमने उसको हिकमत के तौर पर, हमने उसकी रहनुमाई के तौर पर, हमने नसीहत वाला अंदाज अपनाया, हमने उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब रुझान और अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब गामजर कराने के लिए हमने ये किरदार अपनाया कि हम उसको कहें, हम तन्हाई में उसको हिकमत का पहलू अपनाते हुए कहें कि अल्लाह के बंदे तेरे अंदर यह गलती है, मेरे अंदर कोई खामी हो, मेरा दोस्त मेरा अहबाब है मुझसे कहे, ए भाई तेरे अंदर यह खामी है, तेरे अंदर यह दोस्ती है, यह खामी यह गलती अपनी एतराफ कर ले, तो अपने आप में वो समझ जाए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस पैगाम पर मुकम्मल है जिसको अल्लाह ने कहा इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात। ऐसा ना हो कि वो दोस्त अपने दोस्त से बिगड़ जाए। समाज ऐसा है जिस दौर के अंदर हम गुजर रहे हैं, अगर आप कभी किसी की गलती किसी की कोई खामी देखें और अगर आपने उसको रहनुमाई कर दिया तो अल्लाह कहीं बसा औकात ऐसा होता है वो दोस्त हमसे नाराज हो जाता है, वो बिगड़ जाता है। जबकि मेरी चाहत मेरी ख्वाहिश ये होती है कि मेरा दोस्त वही हो जिसको जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, वरजुलानि तहाब्बानि फिल्लाह इस्तमा अलै व तफर्रक अलै। दो आदमियों की दोस्ती, दो आदमियों की मोहब्बत अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हो। अगर एक दोस्त अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी कर रहा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की मासियत कर रहा है, गुनाह कर रहा है, और आज अपनी जिंदगी के अंदर अगर हमने अपने उस दोस्त को दुनिया की इन बुराइयों से, दुनिया के इन गलत कामों से, दुनिया के इन नाफरमानियों से उनको हलाल और हराम की तमीज करा दी, हमने उनको शबाब और कबाब और उनको शराब की मजलिसों से हमने उनको दूर कर दिया, हमने उनको लायानी चीजों से दूर कर दिया, लिल्लाह ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, ऐसा दोस्त बड़ा नफा बख्श दोस्त है। ऐसे नहीं, रब्बुल आलमीन ने कहा कुरान मुकद्दस के अंदर, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि यकीनन ये तुम्हारी जिंदगी के अंदर जो अल्लाह ताला ने खैरे उम्मत का लकब दिया है उनके अंदर जो सबसे बड़ी कामयाबी है, सबसे बड़ी कामयाबी को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि बेशक ऐ लोगो, अल्लाह ताला ने ऐ उम्मत मुहम्मदिया तुमको खैर उम्मत का लकब दिया इस बुनियाद पर कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए तुम हमेशा भलाई का काम करते हो और हमेशा लोगों को बुराई से रोकते हो। वल्मुमिनूना वल्मुमिनातु बादुहुम औलियाउ बाद यामुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर। मोमिन का ताल्लुक, मोमिन का आपसी उसका गहरा रिश्ता इस बुनियाद पर है कि मोमिन का भाई है, मोमिन मर्द मोमिन का भाई है, मोमिना औरतें आपस में एक दूसरे मोमिना की सहेलियां हैं और उनका जो आपसी गहरा ताल्लुक है वो इसी बुनियाद पर है, इसी खैर की बुनियाद पर है। यामुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर, वो हमेशा लोगों को भलाई की जानिब आमादा करते हैं, हमेशा लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब वो अल्लाह की इबादत करने पर उभारते हैं। वयनहौना अनिल मुनकर, और इनकी जिंदगी के अंदर जो सबसे बड़ी खूबी पाई जाती है ये लोगों को बुराई से रोकने की कोशिश करते हैं। और ऐसा नहीं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस सिफात को उम्मते मुहम्मदिया के अंदर दाखिल करके अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह बता दिया कि आज अगर इस्लामी हुकूमत इस्लामी खिलाफत अगर जिन जिन इलाकों में होती है वहां पर एक ऐसा ये रुझान और एक ऐसा ये कल्चर बनाया जाता है कि अम्र बिल मारूफ और नहि अनिल मुनकर को जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उम्मते मुहम्मदिया के खसाइस और उनके फजाइल उनके मनाकिब का तस्करा फरमाया है उसके अंदर सबसे बड़ी खूबी यही होती है। आज भी अरब ममालिक के अंदर बिलखसूस सऊदी अरबिया के अंदर अब तो पता नहीं ये हरकत करने वाली ये टीम ये तंजीम जिसको हैयतुल अम्र व नहि अनिल मुनकर जिसको कहा जाता है ये एक फोर्स होती है, एक टीम एक पुलिस होती है। इनका काम यही होता लोगों को बुराई से रोकते, लोगों को भलाई की जानिब आमादा करते। और जब मुअज्जिन कहता है हय्या अलस्सलाह वो अपने
ड्रेस में निकलते, वो अपने उस कोट में निकलते और सारे के सारे चेहरे पर दाढ़ियां हुआ करती, लोगों को यही कहते हुए फिरते, अस्सलाम अस्सलाम। ये एक मोमिन को दूसरे मोमिन को नमाज की जानिब आमादा कर देना, ये कोई मामूली काम नहीं है, ये बहुत बड़ा काम है अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मन दल्ला अला खैरिन फलहु मिस्लु अज्र फाइलिन, जो बंदा किसी बंदे को खैर की जानिब रहनुमाई करता है अल्लाह ताला उसको भी वही अजर अता फरमाता है। इतने बड़े अजर व सवाब के मुस्तहिक बनने का जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मौका अता फरमाया है। और सलफ़े सालिहीन ने यहां तक कहा कि अगर इस्लाम का अगर कोई और रुकन अगर मुतय्यन होता, जिस तरीके से इस्लाम के 5 अरकान है, अगर किसी और रुकन की बात होती तो इसी की बात होती, अम्र बिल मारूफ और नहय अनिल मुनकर की बात होती। असलाफ किस तरीके से अपने किरदार को अपनाया करते थे, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे लोगों को अमर बिल मारूफ और नहय अनिल मुनकर की तलकीन उनको करते रहे, वैसे ही आपके सहाबा ने अपनी जिंदगी के अंदर वो अपनाए। सहाबा के बाद ताबईन, तबे ताबईन के बाद सारे के सारे उम्मत के अंदर सलफ तक पूरा का पूरा ये मामला और सिलसिला वार चला आया। लेकिन आज हमारे समाज के अंदर, आज हमारे घरों की हालत, हमारे समाज की हालत, हमारे खानदानों की हालत, हमारे बच्चों की हालत, हमारी बच्चियों की हालत, घर के अंदर हमारा नौजवान बच्चा है, घर के अंदर हमारे मासूम बच्चे हैं, एक साथ बैठकर हम अपने बच्चों के साथ उस टेलीविजन पर बैठकर हम बरहना बरहना औरतों की तस्वीरें देखते हैं, हम उनको टीवी पर देखते हैं, हमारी बच्चियां हैं आज सीरियल और ड्रामे के अंदर वो अपने वक्त को जाया करती हैं। लिल्ला ये वक्त, ये मौका नहीं होता वालदैन को कि अपने बच्चों को इन चीजों से रोक सके, अपने बच्चों को इन चीजों पर तलकीन कर सके। और बसा औकात यही बच्ची जब अपने आप में बगावत पर आमादा होते हैं तब वालदैन को तड़प होती है, वालदैन झुंझुला जाते हैं कि हमारा बच्चा बिगड़ गया। और उस बिगड़ने पर उनको तड़प इस वक्त होती है कि हमारे बच्चे बिगड़ जाने से इसकी तकलीफ इस बुनियाद पर है कि हमारा बच्चा बिगड़ गया ये माना नहीं रखता, हमारा बच्चा बिगड़ गया तो हमारी इज्जत दांव पर लगी है, और उस वक्त यहां पर बहुत तड़प होती है। अगर आज हमने अपने घरों की हालत को, अपने बच्चों की तरबियत पर अगर हमने वो मौका नहीं उनके लिए फराहम किया कि आज अगर अपने 7 साल के बच्चे हैं, हमारी 7 साल की बच्ची है, अगर जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फरमान कि मुरू औलादकुम बिस्सला, ऐ लोगों जब तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाएं उनको नमाज की तलकीन करो, उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत की तलकीन करो। और यह 7 साल का जो मेयार बताया गया है, इस 7 साल के नमाज के हवाले से मुहद्दिसीन ने और बातें कही हैं कि इनको 7 साल के बाद जब 10 साल के पहले और 7 साल के बाद जो 3 साल का जो ये प्रैक्टिकल लाइफ इनके लिए बन जाता है उसमें आप इनकी गाइडिंग करो नमाज के लिए और दीगर तमाम गुनाहों से बचने के लिए। अगर आज हमारे समाज के अंदर नौजवान बच्चियां जिनकी जिंदगी के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको तौहीद की नेमत दी, इस्लाम की नेमत दी, लेकिन घर वालों में कभी वालदैन से बसावकात कुछ ऐसी उनके ऊपर सुस्ती और काहली होती है, आज वही हमारी बच्ची फातिमा चली जाती है सुरेश के पास, आज वही हमारी बच्ची, और ये आज समाज का सबसे बड़ा जख्म है और उम्मत का सबसे बड़ा गहरा ये दर्द है कि आज हमारी बच्ची जो आज इस्लाम पर चलने वाली है कल किसी और के कंधे पे हाथ रखकर चलती है, ये हमारे लिए अफसोस की बात है। और ये उसी खैरे उम्मत पर लकब का जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, असलाफ सहाबे किराम की जिंदगी के अंदर इसका कितना गहरा असर हुआ करता था, इसका कितना गहरा असर होता और कितना इस पर अमल करते थे। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अबू लुलू फिरोज अल मजूसी ने, इसने खंजर मारा नमाज की हालत में, फजर की नमाज पढ़ा रहे उस वक्त खंजर मारा उमर रजी अल्लाह तआला अनु का, ये कौन है, ये वो दूसरे जलील कद्र खलीफा है जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, लौकान बाद नबी जिन लकान उमर, नबुवत और रिसालत का सिलसिला चलता तो ये उमर होते। और उस उमर की इस हालत में अभी लोग आ रहे हैं और खुशखबरियां देते चले जा रहे हैं कि ए उमर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुमको शहादत नसीब अता फरमा रही है, अब तुम शहादत के मरहले में पहुंचने वाले हो, अभी इस हालत में है कि तबीब आया, हकीम आया, उसने दूध पिलाया, दूध यहां से निकल गया। लेकिन उस हालत के अंदर लोगों में इयादत करने वालों में से एक शख्स आया और इयादत करके जैसे लौट कर जा रहा था, ये अम्र बिल मारूफ लोगों को भलाई की जानिब आमादा करना, इस मरहले में भी उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला नहीं चूके, एक आदमी को देखते हैं कि वो चला आ रहा है और वो जब वापसी लौट कर जा रहा है तो उसका टखना उसके कपड़े से ढका हुआ था।
उसका कपड़ा, उसका टखना उसके कपड़े से ढका हुआ था। उसको बुलाते हुए कहा, कहा कि ए मेरे भाई, इरफा इजारक फइन्नहु अनका लिसौबिक वा अथका लिरब्बिक। ए मेरे भाई, तू अपने इजार को, अपने इस कपड़े को टखने से ऊपर कर ले, ये तेरा कपड़ा भी सलामती रहेगा, ये तेरा कपड़ा भी पाकीजगी रहेगा और अल्लाह रब्बुल आलमीन का तकवा भी तुझे नसीब होगा। ये वो मरहला है जिस मरहले में जान निकलने की नौबत आ रही है, लेकिन वहां भी अपने मामले को नहीं छोड़ते हैं। वो चाहे वक्त का खलीफा हो, वक्त का हुक्मरा हो, पास ऐसी बुराइयां होती हैं जो समाज के अंदर, भरे मजमे के अंदर टोकना पड़ता है, बोलना पड़ता है। आगे वो बात आएगी कहां टोकना है, कहां नहीं टोकना है। हजरत मरवान बिन हकम, ये मालूम है कौन है? मदीने का गवर्नर है, मदीने का गवर्नर है। ईद की नमाज के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का मजमा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का मजमा है, और अभी नमाज पढ़ाने से पहले खुतबा देने मिंबर पर चढ़ गया। हजरत अबू मसूद रजी अल्लाह तआला सहाबी रसूल, जब देखते हैं कि वो मिंबर पर चढ़ गया, अभी नमाज नहीं हुई, नबी करीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पहले पढ़ाते, खुतबा बाद में देते थे। ईद उल फित्र, ईद उल अज़हा का तरीका यही कि पहले नमाज पढ़ाते, खुतबा बाद में देते। मरवान बिन हकम जैसे मिंबर पर चढ़ा, खुतबा देने लगा, हजरत अबू मसूद रजी अल्लाह तआला खड़े हो गए, कहा कि ए हुक्मरा और ए हाकिम, तुम अपने अंदर कुछ भी मामला रखते हो, तुम्हारी ताकत, तुम्हारा अर्श और रसूख अपनी जगह, लेकिन तुम सुन्नत की खिलाफ वर्जी कर रहे हो, तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के खिलाफ वर्जी कर रहे हो। नबी ने पहले नमाज पढ़ाई, खुतबा बाद में दिया, तुम खुतबा पहले दे रहे हो, नमाज तुम बाद में पढ़ाने की तैयारी कर रहे हो। कहा कि मैं नमाज इसलिए बाद में पढ़ा रहा हूँ, खुतबा पहले इसलिए दे रहा हूँ। ये उनकी अपनी तौजीह थी, उनकी तौजीह ये थी कि मैं खुतबा अगर बाद में दूंगा, लोग खुतबा नहीं सुनेंगे, नमाज पढ़ के भाग जाएंगे। लेकिन बहरहाल खिलाफत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की खिलाफ वर्जी है, और सहाबी रसूल ने भरे मजमे में टोका। अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला ने कहा ए अबू मसूद, तुमने अल्लाह के नबी के इस फरमान को मुकम्मल कर दिया, मन मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरु बियदिह, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो नबुव्वत और रिसालत का पैगाम देकर भेजा था कि ए अल्लाह के बंदो, जब कभी कोई बुराई देखना, तुम अगर अपने हाथ से रोकने की ताकत रखते हो तो रोक देना, और अगर तुम हाथ से रोकने की ताकत नहीं रखते हो, जबान से कह देना, अल्लाह के बंदे ये बुरा काम है, अल्लाह के बंदे गुनाह का काम है, और अगर इससे भी नहीं रोक सकते हो, अपने दिल के अंदर बुरा मान लेना कि ए अल्लाह, मेरे अंदर ये ताकत, मेरे अंदर ये सकत नहीं है कि मैं इस बुराई से लोगों को रोक सकूं, मैं अपने दिल के अंदर अल्लाह ताला मैं इसको बुरा मानता हूं, और वजा अदअफुल ईमान, ये ईमान के हिस्सों में से किस्सा है। और अगर बुराई हो रही है समाज के अंदर, माशरे के अंदर, अगर बुराई पनपती चली जा रही है और बुराई से रोकने वाला कोई नहीं है, बुराई से रोकने वाला कोई नहीं है, इबादत करने वाले अपनी इबादत में लगे हुए हैं। हजरत ज़ैनब बिन्त जहश रजी अल्लाह तआला अन्हा नबी करीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहती है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे समाज के अंदर, हमारे इलाके में, हमारे दरमियान रहने वाले नेक लोग भी होंगे तो क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन का अज़ाब आ जाएगा? प्यारे रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अगर नेक लोग भी होंगे तुम्हारे साथ रहने वालों में से, और अगर बुराई हो रही है और उनके दिल के अंदर, अगर ये ज़मीर उनका इस बात पर गवाही नहीं देता कि तुम्हारे अंदर गुनाह कर रहे हो और इस गुनाह से रुक जाओ, रोकने की अगर ताकत नहीं होती, तब प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाह ताला उन सबको अज़ाब में मुब्तला कर देगा। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत करीमा नाज़िल फरमाकर कहा, वमा कान रब्बुका लियुहलिकल कुरा बिज़ुल्मिन वा अहलुहा मुस्लिहून। जिस समाज के अंदर, जिस इलाके के अंदर बुराई से रोकने वाले होंगे, इस्लाह करने वाले होंगे, लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब मना करने वाले होंगे, ऐसे मामले में, बुराई से रोकने वाले में, जहां समाज के अंदर जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ने इस आयत करीमा को नाज़िल फरमाकर बताया कि अल्लाह ताला उस बस्ती को हलाक नहीं करता, अल्लाह ताला उस समाज को हलाक और बर्बादी के दहाने पर नहीं पहुंचाता जिसके अंदर इस्लाह करने वाले मौजूद हों, जिसके अंदर इस्लाह करने वाले मौजूद हों। आज दुआएं यहां से लेकर हरम तक हो रही हैं, आज दुआएं यहां से लेकर हरम तक हो रही हैं। नबी करीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर समाज के अंदर बुराइयां हो रही हैं, नेक लोगों के दिल के अंदर, उनके जमीर के अंदर कोई तड़प नहीं पैदा हो रही है और वो लोगों को मना भी नहीं कर रहे हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ऐसे लोगों की दुआओं तक नहीं कबूल होती, ऐसे लोगों की दुआएं तक नहीं कबूल होती। बहरहाल ये अम्र बिल मारूफ वन्नहय अनिल मुनकर एक ऐसा फरीजा है पूरे समाज के अंदर, पूरे घर के अंदर, पूरे माशरे के अंदर, पूरी बस्ती के अंदर इस बात को अपनाना पड़ेगा। और एक बात और याद रहे कि जब कभी किसी की बुराई देखा जाए, जब कभी किसी की बुराई देखा जाए, ये इस्लाम ने, ये शरीयत मुस्तफ़ा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पैमाना बताया है कि बुराई करने वाले से कभी नफरत ना किया जाए, बुराई करने वाले से हमदर्दी की जाए,
उसकी उस बुराई से नफरत किया जाए। हजरत इब्न बाज रहमहुल्लाह के पास एक शख्स आता है, शराब पीकर आकर बैठ जाता है, शराब पीकर आकर बैठ जाता है, उनसे फतवा पूछता है, सलाम करता है, वो जवाब देते हैं, बातें कर रहे हैं, लेकिन अंदर से तड़प महसूस हो रही है, अंदर से उलझन में हो गए। जाहिर सी बात है, एक शराबी आदमी बगल से गुजर जाए कितनी खिन महसूस होती है। वो सामने बैठकर अल्लामा इब्ने बाज से बात कर रहा है और उसके मुंह की बदबू अल्लामा इब्ने बाज के नाकों को बेचैन कर रखी है, लेकिन एक जर्रा बराबर भी डांटने की उनको ये हिम्मत नहीं, डांट भी नहीं रहे। क्या कह रहे हैं? गफरल्लाहु लक, गफरल्लाहु लक। बातें करते जा रहे हैं, जुमले इस्तेमाल करते जा रहे हैं, अल्लाह तेरी मगफरत फरमाए, अल्लाह तुझे बख्श दे। उस बंदे को एहसास हुआ, उस बंदे को एहसास हुआ, उसने कहा कि शेख, आज से मैं आपसे जमानत लेता हूं, आपसे मैं ऐदो पैमान लेता हूं, अल्लाह की कसम आज से मैं शराब नहीं पीऊंगा और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मैं वैसे ही ईमान लाऊंगा जैसे आप मुझे तलकीन करोगे, मुझे नसीहत करोगे। आज समाज के अंदर नसीहत करना, टोकना, लोगों को दीन की जानिब उभारना, यह बहुत बड़ा काम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसे नहीं कहा कि कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरून बिल मारूफ व तनहून अनिल मुनकर। ऐ लोगों, अल्लाह ताला ने तुम्हें वो सिफात बताई है, अल्लाह ने उम्मत मुहम्मदिया का वो किरदार बताया है, जिस किरदार को तुम अपनी जिंदगी के अंदर अपनाओगे, लोगों को भलाई की जानिब बुलाओगे, बुराई से उनको रोकोगे, ये खैर उम्मत के लकब से तुम मुलक्कब किए जाओगे, जो बरोज़े कयामत मैदान-ए-महशर में सबसे कसरत वाली तादाद ये उम्मत मुहम्मदिया होगी। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम मोमिनों को अल्लाह ताला वही खैर उम्मत के सिफात और उनके खसाइस को अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें गोश हर लम्हा हर गोशा में अल्लाह ताला हमें अपनाने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह ताला हमें जब तक दुनिया में जिंदा रखे इस्लाम पर जिंदा रखे, हमारा खात्मा हो ईमान पर हो। वाखिर दावा अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरानिल अजीम व नफअनी व इय्याकुम बिल आयाति व ذिक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुल कलीम मलिकुम बर्रुर रहीम।